ये देखो दोस्तों, केबल के लिए मैंने ऐसा एक बनाया है जिससे हमारी पिन जो है वो सेफ रह सकती है। ये बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों। अगर आपको भी ऐसी बनानी है तो ये वीडियो लास्ट तक देखो। मैंने इस वीडियो में बताया कि कैसे आप आसानी से ऐसे बना सकते हो, जिससे आपका चार्जर जो है वो बहुत सेफ रहेगा, पिन टूटने की संभावना बहुत कम रहेगी। आप स्क्रीन पर देख सकते हो दोस्तों, यही प्रॉब्लम बहुत बार हमें झेलना पड़ता है। यह प्रॉब्लम इसलिए आती है क्योंकि हमारा फ़ोन जब चार्जिंग में लगा रहता है तो हमें फ़ोन में उंगली करने की आदत है ना मेरा दोस्त। हमारा फ़ोन जब चार्जिंग पे लगा रहता है तो हम गेम खेलने लगते हैं, चैटिंग करने लगते हैं। बस इसी कारण हमारे चार्जर में प्रॉब्लम दिखाई पड़ता है। लेकिन मैं उंगली नहीं करता दोस्त, ऐसे ही मेरे ख़राब हो गया है। ये 2 केबल ऐसे ही ख़राब हो गए मेरे। अभी मैंने एक नया केबल लिया है तो वो ख़राब ना हो सके, इसलिए मेरे अंदर एक आइडिया आई है, तो वो मैं अभी आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको एक शार्पनर लगेगा और एक पेन का रिपिल लगेगा खाली वाला। ये देखो दोस्तों, इस शार्पनर के ज़रिए और रिपिल के ज़रिए हम ऐसा वाला बनाने वाले हैं और यही चार्जर पे हम लगाएंगे, जिससे हमारा केबल वायर बहुत ही सेफ रहेगा। तो चलो दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि पिन के सेफ्टी के लिए रिपिल के ज़रिए वो कैसे बनाना है सेफ्टी पिन। मैं जिस तरह से शार्पनर में घुमा रहा हूँ वैसे आपको भी घुमाना है। घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, घुमाते जाओ। बहुत आसानी से घुसता है और बहुत आसानी से निकलता है दोस्तों। आपको जितना चाहे उतना निकाल सकते हो। तो चलो, मेरा हो गया, मैं यहाँ पे इसको निकालता हूँ। आप देख सकते हो कितना लचीला बना है ये। तो चलो, हमारे चार्जर के पिन पे इसे लगाते हैं। इसे ऊपर से भी लगा सकते हो या फिर नीचे से भी लगा सकते हो। दोस्तों, चार्जर के पिन के सेफ्टी के लिए आपको दुकान में भी ऐसे मिल जाएगा, लेकिन वो आपको उसके लिए आपको पैसा पे करना पड़ेगा। लेकिन आप इसे आसानी से घर पर भी बना सकते हो दोस्तों, इससे आपके पैसे भी बच जाएंगे। यह भी बहुत अच्छा है। ये देखो दोस्तों, मेरा कंप्लीट हो चुका है। देख सकते हो इस चार्जर की पिन की कितनी कमर लचीली हो गई है। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये आज का छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।